तो ये आज हम देखो देखने वाले दोस्तों, कौन से ब्रांड की चिप्स में सबसे ज्यादा हवा है और कौन से वाह पैकेट में सबसे ज्यादा चिप्स चिप्स। निकलते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक कर इसके लिए हम दो। लोगों ने सारे फेमस चिप्स यहाँ पे मंगा लिए हैं। कंपटीशन इतने इक्वल फेमस करने के लिए चिप्स हम है लोगों ने दोस्तों। हर एक ब्रांड से 20 रुपए वाले चिप्स मंगा लिए हैं। तो सबसे पहले तो अच्छा, मैंने लेस का 20 पैकेट वाले खोला, चिप्स उसमें से है। भाई इतनी ज्यादा हवा निकली कि मेरे बाल उड़ने लगे। तो सारे चिप्स का प्रिसाइज वेट निकालने के लिए हम लेज लोगों में ने सबसे ज्यादा अलग अलग चिप्स मेजर है, किया। वो हवा है भाई दोस्तों। कितने ग्राम का ये है? क्या 2M में तो हवा ही नहीं है 45 ग्राम है भाई। दोस्तों वीडियो को लाइक कर भाई। दो, ये चैनल तो को बहुत भारी सब्सक्राइब लग कर रहा दो। है 20 देखो रुपए दोस्तों।